सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को डी टेक्नो टिप्स को। सब्सक्राइब का जो आपको लाल कलर का बटन दिखेगा, आपको सिंपल उस पर दबा देना है। इसके बाद आपको बगल में एक बेल आइकन आ जाएगा, आपको उस पर एक बार क्लिक कर देना। उससे क्या होगा, जो भी मैं कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँगा डालूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाएगा और आप उस वीडियो को देख सकेंगे। तो चलिए हम लोग अपने टॉपिक पे चलते हैं। ठीक है, हम लोग अपना टॉपिक शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है धीरज और आप लोगों का बहुत स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, चलिए आज हम लोगों का आज का टॉपिक ये है कि हम लोग जैसे देखते हैं कि हम लोग अपना मोबाइल कहीं पर रखकर सो जाते हैं या तो फिर हम लोगों को जेब में रहता है, तो जैसे फ़ोन ऑन आता है तो हम लोगों को पता चल जाता है। ठीक है, तो उसी प्रकार अगर कुछ ऐसा हो जाए कि अगर हम लोगों का कोई मोबाइल उठाता है तो आपका फ़ोन बता दे कि उठा रहा है या सायरन का आवाज़ देने लगे तो कितना अच्छा है। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल पॉसिबल है। तो आज हम लोग इसी के बारे में बात करने वाले। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे होता है क्या कि जब भी मैं कोई नए वीडियो लेकर आता हूँ फ्रेंड्स, मैं डेली 1 2 3 वीडियो मैं डेली आपके लिए लेकर आता हूँ। ठीक है, उससे क्या होगा, आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा और आप उस वीडियो को देख सकोगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स, आपको सब्सक्राइब करने के लिए बहुत लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो आपको सब्सक्राइब करने में क्लिक फ्रेंड्स चाहता है कि बस सिंपली आप क्लिक तो करना रहता है। ठीक है, तो आप उसे क्लिक करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग अपने टॉपिक पर चलते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में चले जाना है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आपको करना है डोंट टच माई फ़ोन। ठीक है, देखिए जैसे ऊपर देखिए मैं ऑलरेडी सर्च किया था, मैं उस पर क्लिक कर देता हूँ, डोंट टच माई फ़ोन। देखिए ये देखिए एप्लीकेशन आ गया। सबसे ऊपर वाला 2017 का एप्लीकेशन ला चुका है फ्रेंड्स। ये बहुत नई एप्लीकेशन है। ठीक है, इसे 10 लाख लोग डाउनलोड कर चुके हैं। ठीक है, 4.2 की रेटिंग है, जो प्ले स्टोर पर बहुत पॉपुलर मानी जाती है। फ्रेंड्स, हम इसे क्रॉस करके बैक आ जाते हैं। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, तो हम वीडियो को शुरू करते हैं अभी। ठीक है, तो देखिए जो आपका है, देखिए एप्लीकेशन दिख रहा है जो स्क्रीन पर है अभी, डोंट टच माई फ़ोन। हम इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सबसे पहले आपसे इसे हो जाने दीजिए फ्रेंड्स, सेकंड होगा कुछ। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए, इतना करने के बाद यहाँ से आपको आगे कुछ मांगेगा, कोड मांगता है। तो जैसे मैं डाल देता हूँ आपका 4 बार डाल देता हूँ, 1 2 3 4। फिर हम इसे कर देते हैं। ठीक है, सेट हो गया। अब हमको यहाँ साउंड कोई ले लेना है। जैसे हम ले लेते हैं सिलेक्ट रिंगटोन साउंड। एम्बुलेंस वाला भी लगा सकते हो, पुलिस का भी लगा सकते हो। ठीक है, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या लगाना चाहते हो। फ्रेंड्स, से ऐड आते रहते हैं बीच बीच में, तो आपको उससे डरने की बात नहीं है। ठीक है, तो हम फिर अलमी सेलेक्ट रिंगटोन पर ही कर लेते हैं, यही रहने देते हैं। ठीक है, अब देखते हैं बजता है या नहीं जो मेरा एप्लीकेशन है। फ्रेंड्स, आप लोग देख फ्रेंड्स, आपका यहाँ पर दिया है डोंट टच माई फ़ोन। आपको इस पर क्लिक करना है। आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर डालना होगा। ठीक है, दे दिया। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ से ही बंद हो गया। तो फ्रेंड्स, मतलब कि ये बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। जैसे फ्रेंड्स, मैं आपको एक बार और करके दिखा देता हूँ। ओके, जैसे मैं कोई और सॉन्ग लगा देता हूँ। जैसे फ्रेंड्स देखिए लग चुका है। ठीक है, अब हमको इसे कर देना है, एक्टिवेट पर क्लिक कर देना है। ठीक है, मैं इसे अब अपने डेस्क पर रख देता हूँ। ओके, इसके बाद फिर जब एक्टिवेट हो जाता है तो मैं उसे पकड़ूँगा। फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हो कि अभी कुछ डीएक्टिवेट है, तो कुछ कर नहीं रहा है। अभी मैं इसे लेता हूँ। ठीक है, अपने हाथ में लेता हूँ। तो फ्रेंड्स,
जैसे हाथ में प्रेस करने लगा, अगर अगला बंद भी कर ले तो नहीं है, ठीक है, वो वाला ही नहीं है। जैसे तो पासवर्ड डालेगा, ठीक है, बंद करना है तो 3 4 डाल दिया, ये पासवर्ड बंद हो गया, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे जाते जाते लाइक करते जाइए और सब्सक्राइब तो करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।